बैद्यनाथ त्रिभुवन कीर्ति रस एक प्रसिद्ध आयुर्वेदिक रसौषधि है जिसका मुख्य उपयोग ज्वर, बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी तथा कफजन्य रोगों में किया जाता है। यह पारंपरिक आयुर्वेदिक ग्रंथों में वर्णित योग है और विशेष रूप से तीव्र एवं पुराने ज्वर में उपयोगी माना जाता है। मुख्य घटक इंग्रेडिएंट्स। इस योग में सामान्यतः निम्न प्रमुख द्रव्य सम्मिलित होते हैं: शुद्ध हिंगुल, शुद्ध वत्सनाभ, सौंठ, काली मिर्च, पिप्पली, पिप्पली मूल, शुद्ध टंकण। इन पर तुलसी, अदरक तथा धतूरा आदि के स्वरस की भावना दी जाती है। विभिन्न निर्माता के अनुसार निर्माण प्रक्रिया में थोड़ा अंतर हो सकता है। आयुर्वेदिक गुण एवं कर्म: ज्वरनाशक, कफहर, आमपाचक, दीपनीय, भूख बढ़ाने वाला, स्वेदजनक, पसीना लाकर ज्वर कम करने में सहायक, श्वास एवं कासहर। प्रमुख लाभ एवं उपयोग: सभी प्रकार के ज्वर, वातज, पित्तज, कफज एवं सन्निपातज ज्वर में सहायक। वायरल बुखार के दौरान चिकित्सकीय सलाह पर सहायक औषधि के रूप में। सर्दी, जुकाम एवं नाक बंद होने में। खांसी एवं कफ की समस्या में। शरीर दर्द एवं ज्वर के कारण होने वाली कमजोरी में। पाचन शक्ति बढ़ाने तथा आम दोष कम करने में। तिल्ली, स्प्लीन एवं यकृत, लिवर संबंधी कुछ विकारों में चिकित्सकीय सलाह अनुसार। सेवन विधि: सामान्यतः 1-2 गोली दिन में 1-2 बार। शहद, अदरक के रस, तुलसी के रस या गुनगुने जल के साथ दी जा सकती है। सही मात्रा रोग, आयु एवं शारीरिक स्थिति के अनुसार केवल योग्य आयुर्वेद चिकित्सक निर्धारित करें। किन रोगों में उपयोगी? तीव्र एवं पुराना बुखार, वायरल फीवर, सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ विकार, फ्लू जैसे लक्षण। पाचन मंदता एवं आम दोष। सावधानियां: इसमें शक्तिशाली रसौषधीय घटक जैसे शुद्ध वत्सनाभ एवं हिंगुल होते हैं, इसलिए स्वचिकित्सा न करें। गर्भावस्था एवं स्तनपान के दौरान बिना चिकित्सकीय सलाह सेवन न करें। बच्चों में केवल आयुर्वेद विशेषज्ञ की देखरेख में उपयोग करें। निर्धारित मात्रा से अधिक सेवन न करें। यदि एलर्जी, अत्यधिक कमजोरी या अन्य असामान्य लक्षण हो तो सेवन रोककर चिकित्सक से संपर्क करें। महत्वपूर्ण सूचना: त्रिभुवन कीर्ति रस एक रसौषधि है जिसमें शोधन संस्कारित खनिज धातु एवं अन्य शक्तिशाली घटक होते हैं। इसका उपयोग केवल योग्य आयुर्वेद चिकित्सक की सलाह एवं निर्धारित मात्रा में ही करना चाहिए।